क्या तुमने कभी सोचा कि कुछ लोग सोते वक्त खर्राटे क्यों लेते हैं? कहीं ये लोग बीमार तो नहीं? तो देखो, नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारे नाक और मुंह के रास्ते होकर फेफड़ों तक जाती है। और क्या होता है कि जब हम जागे रहते हैं तो हमारे शरीर के मसल्स अच्छे से काम कर रहे होते हैं, सारे मसल्स वर्किंग कंडीशन में होते हैं। लेकिन जब हम सो जाते हैं तो हमारे शरीर के सारे मसल्स रिलैक्स कंडीशन में चले जाते हैं। इसका मतलब है कि गले के मसल्स भी रिलैक्स कंडीशन में चले जाएंगे, जिसकी वजह से हमारे गले में जहाँ से सांस जाती है वो जगह सिकुड़ जाती है। और क्या होगा कि जब हवा अंदर जाएगी तो कम जगह होने की वजह से वहाँ पर प्रेशर बनेगा, और उसी प्रेशर की वजह से रिलैक्स मसल्स हिलने लगती है। और फिर क्या, खर्राटे चालू।